तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि कौन सा ऐसा पक्षी है जो अपने पैर कभी भी जमीन पर नहीं रखता? तो आपको जानकर हैरान होगी कि भारत के महाराष्ट्र राज्य का राजकीय पक्षी हरियल एक ऐसा पक्षी है जो अपना पैर धरती पर नहीं रखता है। इन पक्षियों को ऊंचे ऊंचे पेड़ वाले जंगल पसंद है और यह अक्सर अपना घोंसला पीपल और बरगद के पेड़ पर बनाना पसंद करते हैं। अधिकतर हरियल पक्षी झुंड में ही पाए जाते हैं। आपको यह फैक्ट सुनकर कैसा लगा? अगर आपको यह फैक्ट अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर देना और इस तरह के अमेजिंग फैक्ट्स देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना।